हेलो फ्रेंड्स, आज आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप सिर्फ लौंग के काढ़ा बनाकर यानी लौंग को एक गिलास पानी में डालिए और उसको गैस पर गरम कीजिए। उसमें जब तक उसका पानी थोड़ा थोड़ा उसका लौंग का पानी ना उतर आए उस पर, तब तक आप उसको चुराइए, गरम कीजिए और फिर उसको ठंडा कीजिए और फिर उसको दिन में 3 बार पीजिए थोड़ा थोड़ा। और ध्यान रहे कि आपको सिर्फ हल्का खाना खाना है, जैसे रोटी हो गई और हल्की फुल्की थोड़ी सब्जी, वो न रहे, मतलब चिरपा न रहे सब्जी, और ज़्यादा वो क्या कहते हैं उसे, नमक ना हो उसमें, और हल्का, बिल्कुल हल्का से हल्का खाना खाना है ताकि आपकी सर्दी बहुत जल्द ठीक हो जाए। सर्दी है, कफ है, सब कुछ इस लौंग से वो ठीक हो जाता है। तो चलिए हम आज इस वीडियो में आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।